ਬੀਐਡ ਫਸਟ ਇਅਰ ਦਾ ਜੋ ਆਪਣਾ ਇੱਕ ਟੀਚਿੰਗ ਸਬਜੈਕਟ ਹੈ ਟੀਚਿੰਗ ਆਫ ਪੰਜਾਬੀ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਸੈਕਿੰਡ ਯੂਨਿਟ ਸਟਾਰਟ ਕੀਤੀ ਹੈ ਤੇ ਆਪਾਂ ਪਿਛਲੇ ਲੈਕਚਰ ਵਿੱਚ ਆਪਣਾ ਮਾਈਕਰੋ ਟੀਚਿੰਗ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਜੋ ਟੌਪਿਕ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ ਤਾਂ ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਟੀਚਿੰਗ ਸਕਿੱਲਸ ਦੀ ਕਿ ਮਾਈਕਰੋ ਟੀਚਿੰਗ ਜਦੋਂ ਕਰਵਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀਆਂ ਟੀਚਿੰਗ ਸਕਿੱਲਸ ਨੇ ਕਿਹੜੀਆਂ ਯੂਜ਼ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਵੈਸੇ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਟੀਚਿੰਗ ਸਕਿੱਲਸ ਨੇ ਬਟ ਆਪਾਂ ਆਪਣੇ ਸਿਲੇਬਸ ਦੇ ਅਕੋਰਡਿੰਗ ਜੋ ਆਪਣੇ ਸਿਲੇਬਸ ਵਿੱਚ ਟੀਚਿੰਗ ਸਕਿੱਲਸ ਦਿੱਤੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਆਪਾਂ ਸਿਰਫ ਉਹ ਹੀ ਟੀਚਿੰਗ ਸਕਿੱਲਸ ਕਰਾਂਗੇ ਤਾਂ ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜੋ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਉਹ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਸਕਿੱਲ ਆਫ ਕੁਐਸਚਨਿੰਗ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਪੁੱਛਣਾ ਹੁੰਦਾ ਜੋ ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਪੁੱਛਣ ਦੀ ਸਕਿੱਲ ਹੁੰਦੀ ਆ ਉਹ ਕਿਹੜੀ ਹੁੰਦੀ ਆ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਉਸਦੇ ਮੀਨਿੰਗ ਦੀ ਦੇਖੋ ਜਦੋਂ ਵੀ ਆਪਾਂ ਕੁਝ ਪੜ੍ਹਾ ਰਹੇ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਜਦੋਂ ਵੀ ਆਪਾਂ ਟੀਚਿੰਗ ਕਰ ਰਹੇ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਇਹ ਨਾਰਮਲ ਜੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਆਪਾਂ ਟੌਪਿਕ ਨੂੰ ਜਦੋਂ ਇੰਟਰੋਡਿਊਸ ਕਰਵਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਰਿਗਾਰਡਿੰਗ ਪਹਿਲਾਂ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਆਪਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਪ੍ਰੀਵੀਅਸ ਨੌਲੇਜ ਚੈੱਕ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਉਹਦੇ ਰਿਗਾਰਡਿੰਗ ਕੁਝ ਕੁਐਸਚਨ ਪੁੱਟ ਕੀਤੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪਾਂ ਟੌਪਿਕ ਇੰਟਰੋਡਕਸ਼ਨ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਆਪਾਂ ਟੌਪਿਕ ਦੇ ਉਸ ਵਿਸ਼ੇ ਵਸਤੂ ਬਾਰੇ ਆਪਾਂ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਨੂੰ ਦੱਸ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਫਿਰ ਉਸ ਜੋ ਵਿਸ਼ਾ ਆਪਾਂ ਕਰਵਾਇਆ ਗਾ ਉਸ ਦੇ ਰਿਗਾਰਡਿੰਗ ਜਿਹੜੇ ਕੁਐਸਚਨ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਨੇ ਉਹ ਪੁੱਛੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਪੁੱਛਣਾ ਵੀ ਇੱਕ ਕਲਾ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਹਰ ਇੱਕ ਅਧਿਆਪਕ ਨੂੰ ਆਉਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਕਲਾ ਤੋਂ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਿ ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਬੱਚਿਆਂ ਤੋਂ ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਪੁੱਛ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਪੁੱਛ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜੋ ਅਸੀਂ ਵਿਸ਼ਾ ਵਸਤੂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਰਵਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜਾਂ ਜੋ ਵਿਸ਼ਾ ਵਸਤੂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਰਵਾਉਣਾ ਗਾ ਤਾਂ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਨੇ ਉਸੇ ਦੇ ਅਕੋਰਡਿੰਗ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਆਪਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਸਮਝਾਇਆ ਕੁਛ ਹੋਰ ਹੈ ਅਤੇ ਆਪਾਂ ਕੁਐਸਚਨ ਜੋ ਪੁੱਛ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਉਸ ਵਿਸ਼ੇ ਵਸਤੂ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹ ਰਿਲੇਟਿਡ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ ਅਤੇ ਇਸ ਕਰਕੇ ਹਰ ਅਧਿਆਪਕ ਨੂੰ ਇਹ ਕਲਾ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਆਉਣੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕਿਵੇਂ ਦੇ ਕੁਐਸਚਨ ਪੁੱਛਣੇ ਆ ਕਿੱਦਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਕੁਐਸਚਨ ਨੇ ਉਹ ਬੱਚਿਆਂ ਤੋਂ ਪੁੱਛਣੇ ਹੈ ਹਰ ਇੱਕ ਸ਼੍ਰੇਣੀ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਪੁੱਛਣੇ ਉਹ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਨੇ ਉਹ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਸੋਚ ਨੂੰ ਜਗਾਉਂਦੇ ਨੇ ਸੋਚ ਨੂੰ ਜਗਾ ਕੇ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਤਸ਼ਾਹਿਤ ਕਰਦੇ ਨੇ ਵਿਸ਼ੇ ਵਸਤੂ ਲਈ ਹੋਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਡੂੰਘਾਈ ਨਾਲ ਜਾਣਨ ਤੋਂ ਕਿਉਂਕਿ ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਕੁਐਸਚਨ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛਾਂਗੇ ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛੇ ਜਾਣਗੇ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਇੰਟਰਸਟ ਆ ਉਹ ਪੈਦਾ ਨਹੀਂ ਹੋਊਗਾ ਉਹ ਸਿਰਫ ਸੁਣੀ ਜਾਣਗੇ ਉਹ ਐਕਟਿਵ ਨਹੀਂ ਹੋਣਗੇ ਕਲਾਸ 'ਚ ਜਦੋਂ ਐਕਟਿਵ ਹੋਣਗੇ ਉਦੋਂ ਕੀ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਪੁੱਛਣੇ ਪੈਂਦੇ ਨੇ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਸੋਚ ਆ ਉਹ ਜਗਾਉਣ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਨੇ ਔਰ ਬੱਚੇ ਜਿਹੜੇ ਪੂਰੇ ਇੰਟਰਸਟ ਨਾਲ ਕੀ ਆ ਵਿਸ਼ਾ ਵਸਤੂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਸਮਝਣ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਹੈ ਉਹ ਕਰਦੇ ਆ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਜਦੋਂ ਪੁੱਛਦੇ ਆ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਧਿਆਨ ਆ ਉਹ ਵਿਸ਼ਾ ਵਸਤੂ ਆਪਣੇ ਵੱਲ ਖਿੱਚਦਾ ਜੋ ਟੀਚਰ ਆ ਉਹ ਆਪਣੇ ਵੱਲ ਖਿੱਚਦਾ ਉਸਦਾ ਧਿਆਨ ਤਾਂ ਕਿ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਕਲਾਸ ਵਿੱਚ ਐਕਟਿਵ ਰੱਖਿਆ ਜਾਵੇ ਜੋ ਕੁਛ ਕਲਾਸ ਵਿੱਚ ਪੜ੍ਹਾ ਰਹੇ ਆ ਬੱਚੇ ਉਹਨੂੰ ਪੂਰੇ ਇੰਟਰਸਟ ਨਾਲ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇੱਕ ਡੂੰਘਾਈ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀ ਜਾਣਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨ ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਵੀ ਵਿਦਿਆਰਥੀ ਦਾ ਅਗਰ ਇਵੈਲੂਏਸ਼ਨ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਅਗਰ ਆਪਾਂ ਇਹ ਦੇਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਜੋ ਅਸੀਂ ਵਿਸ਼ਾ ਵਸਤੂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਕਰਵਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਉਹ ਵਿਸ਼ੇ ਵਸਤੂ ਦੀ ਪ੍ਰਾਪਤੀ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਕਿਸ ਹੱਦ ਤੱਕ ਕਰ ਲਈ ਹੈ ਤਾਂ ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਨੇ ਉਹ ਬਹੁਤ ਹੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈਲਪਫੁੱਲ ਨੇ ਤਾਂ ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਕੁਐਸਚਨਿੰਗ ਹੈ ਇਹ ਸਕਿੱਲ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਇਵੈਲੂਏਸ਼ਨ ਹੈ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਪ੍ਰਾਪਤੀ ਆ ਉਹ ਪਤਾ ਕਰਨ 'ਚ ਵੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜਿਹੜੀ ਸਹਾਇਕ ਹੈ ਉਹ ਹੈਗੀ ਆ ਅਧਿਆਪਕ ਪਾਠ ਦੀ ਭੂਮਿਕਾ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਮੀਨਸ ਪਾਠ ਦੀ ਇੰਟਰੋਡਕਸ਼ਨ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਪਾਠ ਦੀ ਸਮਾਪਤੀ ਤੱਕ ਜਦੋਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਸਮਝਾ ਦਿੰਦਾ ਤਾਂ ਉਹੀ ਕਿ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਕਿੰਨਾ ਸਮਝਿਆ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਰਿਗਾਰਡਿੰਗ ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਨੇ ਉਹ ਪੁੱਛੇ ਜਾ ਸਕਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਨੇ ਉਹ ਪਾਠ ਦੀ ਇੰਟਰੋਡਕਸ਼ਨ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਤੇ ਵਿੱਚ ਉਹਦੇ ਕੀ ਸਟੋਰੀ ਲਿਖੀ ਗਈ ਸੀ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀ ਸਮਝਾਈ ਗਈ ਹੈ ਤਾਂ ਹਰ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਮਤਲਬ ਹਰ ਇੱਕ ਪੁਆਇੰਟ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਨੇ ਉਹ ਕਰਨੇ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਜੋ ਅਸੀਂ ਇਹ ਆਈਡੀਆ ਲਾ ਸਕੀਏ ਪਤਾ ਲਾ ਸਕੀਏ ਕਿ ਅਸੀਂ ਅਧਿਆਪਕ ਜੋ ਪੜ੍ਹਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਉਹ ਬੱਚੇ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੁਣ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਬੱਚੇ ਕਲਾਸ 'ਚ ਸਿਰਫ ਬੈਠੇ ਹੀ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਧਿਆਨ ਵੀ ਹੈ ਅਗਰ ਅਧਿਆਪਕ ਸਿਰਫ ਖੁਦ ਪੜ੍ਹਾਈ ਜਾ ਰਿਹਾ ਬਟ ਬੱਚਿਆਂ ਤੋਂ ਕੋਈ ਕੁਐਸਚਨਿੰਗ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਤਾਂ ਕਈ ਵਾਰ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਬੱਚੇ ਕਲਾਸ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਧਿਆਨ ਕੀ ਹੈ ਉਸ ਪੜ੍ਹਨ ਵੱਲ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਬੱਚਾ ਜੋ ਆਪਣੇ ਟੀਚਰ ਵੱਲ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਸਿਰਫ ਕਿਤਾਬਾਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਧਿਆਨ ਹੈ ਉਹ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਇਸ ਲਈ ਵਾਰ ਵਾਰ ਜਿਹੜੇ ਵਿਸ਼ਾ ਵਸਤੂ ਪੜ੍ਹਾਉਂਦੇ ਸਮੇਂ ਵਾਰ ਵਾਰ ਵਿੱਚੋਂ ਵਿੱਚੋਂ ਜਿਹੜੇ ਕੁਐਸਚਨ ਪੁੱਛਣੇ ਨੇ ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਜਿਹੜੇ ਪੁੱਛੇ ਜਾਣੇ ਜ਼ਰੂਰੀ ਨੇ ਤਾਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਕਲਾਸ ਵਿੱਚ ਰੱਖ ਸਕੀਏ ਬੱਚੇ ਦਾ ਧਿਆਨ ਕਲਾਸ ਵਿੱਚ ਰੱਖ ਸਕੀਏ ਤਾਂ ਇਸ ਕੁਐਸਚਨਿੰਗ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂ ਅਧਿਆਪਕ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਥਰਿੰਗ ਨੇ ਕੀ ਕਿਹਾ ਹੈ ਥਰਿੰਗ ਦੇ ਅਨੁਸਾਰ ਕੁਸ਼ਲਤਾਪੂਰਵਕ ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਪੁੱਛਣਾ ਕਿਸ ਲਈ ਫਾਇਦੇਮੰਦ ਹੈ ਜਦੋਂ ਕੁਸ਼ਲਤਾਪੂਰਵਕ ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਪੁੱਛੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਉਹ ਮਨ
बच्चों का मन उदो देख प्रबंध करा मजबूर हो जाता उन्होंने जो दिलो दिमाग है वह सोचने मजबूर हो जाता है वह जो विषय वस्तु टीचर ने पढ़ाया तो वो बारे सोचते हैं अपनी जी विचार ने देंगे ने इस करके उन्होंने जो मन है वह सोचने प्रबंध कर मजबूर हो जाता है। तो अगे एक होर विद्वान सन पार्कर पार्कर का मानना है कि प्रश्न पूछना सारी सिक्ख्या प्रणाली की चाबी है प्रश्न पूछे बिना असीं सिक्ख्या प्रणाली पूर्ण तौर पर सफल नहीं कह सकते जो सिक्ख्या प्रणाली अगर पूर्ण तौर पर सफल करनी है तो जो अपने प्रश्न पूछना गा वह पूरी सिक्ख्या प्रक्रिया का प्रक्रिया की एक चाबी है। इस तरह जो प्रश्न पूछना कौशल है जो अपनी क्वेश्चनिंग स्किल है सिक्ख्या साड़ी प्रक्रिया में बहुत ज़्यादा जरूरी है। तो यह सीगा अपना कि स्किल ऑफ क्वेश्चनिंग कि प्रश्न पूछने का जो कौशल है वो की होंगा गा। और अगर आप गल करते हाँ कंपोनेंट्स की कि ये किड़े कंपोनेंट्स ने वो होने जरूरी है जो आप प्रश्न पूछ रहे हैं क्योंकि जिम्मे आप पहला गल की प्रश्न उस तरीके पूछे जा जिस तरीके का आप विषय वस्तु बच्चों करवा रहे हैं। हम कंपोनेंट्स की आ जाता सब तो पहला आता गा स्ट्रक्चर ऑफ क्वेश्चन कि प्रश्न की बणतर आप कह सकते हैं प्रश्न की बणतर स्ट्रक्चर ऑफ क्वेश्चन ये की आ जाता गा प्रश्न की बणतर अगर आप प्रश्न की बणतर की गल करिए तो है कि जेडे प्रश्न ने वह विषय के अनुकूल हैं ज विषय तो बाहर के ने कोई भी प्रश्न पूछना तो वह विषय के अनुकूल होना बहुत ज़्यादा जरूरी है। अगे आप गल करते हैं कि वह व्याकरण तौर पर सही हैं या नहीं क्योंकि प्रश्न की जी भाषा वह शुद्ध होनी बहुत ज़्यादा जरूरी है प्रश्न की जी भाषा की वह शुद्ध भी होनी चाहिए तो सरल होनी चाहिए ताकि बच्चों प्रश्न वह समझ च आ सकन। प्रश्न स्पष्ट ते निश्चित होने चाहिए ने स्पष्ट मतलब कोई भी प्रश्न किसी भी गल नूं गोड़ मोड़ घुमा के ना पूछा जाए डायरैक्टली जो भी पूछना चाहते हैं जो भी क्वेश्चन करना चाहते हैं वो डायरैक्टली किया जाए। चौथे नंबर पर आता कि वह प्रश्न संखेप से सीधे विषय वाल अगां लैके जाते हैं कि जो कुछ विषय दिता हुआ है कि वह प्रश्न संखेप असं उस विषय में लिख सकते हैं वह संखेपीकरण कर सकते हाँ तो यह प्रश्न की बणतर से डिपेंड करता है कि असं प्रश्न कहो जिहे पूछने हाँ तो प्रश्न हमेशा जिहड़े विषय वस्तु है उसके अकॉर्डिंग ही पूछे जाए प्रश्न की बणतर यह जी बनाई जाए। अगे आप गल करते हाँ प्रोसैस ऑफ आस्किंग क्वेश्चन मतलब प्रश्न पूछने की प्रक्रिया जिहड़ा अपना सैकेंड पॉइंट आता कंपोनेंट विच वो हैगा प्रश्न पूछण दी प्रक्रिया। प्रश्न पूछण दी जिहड़ी प्रक्रिया वो डायरेक्टली टीचर से जेडे भी पेपर टीचर है ठीक है उसे डिपेंड करता गा कि प्रश्न पूछने की जिहड़ी प्रक्रिया है। तो असीं इत्थे गल करदे हां कि जो प्रश्न पूछने की प्रक्रिया वो कहो जी होनी चाहिए है। सब तो पहली गल कि जिहड़ी प्रश्न है वह किस गति नाल पूछे जा रहे हैं प्रश्न की पूछण की गति ते सहजता नूं बहुत ही ज़्यादा ध्यान रखने की जरूरत है क्योंकि जो असीं बहुत तेज गति नाल प्रश्न पूछते हाँ साडे बोलण की जिहड़ी स्पीड होंदी है वह तेज होंदी है तो कई बच्चों जिहड़े क्वेश्चन ने वो समझ विच ही नहीं आउंदे ते जिहड़े प्रश्न ने वो सारी श्रेणी नूं मुखाफिक होके पूछे जाण सारी श्रेणी है जिहड़ी उहनूं प्रश्न जिहड़े हर एक बच्चे का पार्टीसपेट करवाया जाए हर एक बच्चे की जिहड़ी डिमांड है उसके अकॉर्डिंग जिहड़े प्रश्न ने वो पूछे जाण ते जदों अध्यापक क्वेश्चन कर रहे होंगे जो अध्यापक ने प्रश्न किया तो जिहड़े अध्यापक की आवाज़ है वह बच्चों तक पहुँचनी बहुत ज़्यादा जरूरी है उन्होंने आवाज़ स्पष्ट उच्ची होनी बहुत ज़्यादा जरूरी है। अगे आप गल करते हैं फुटकर मिक्स मतलब विविध तरह के जिहड़े तरह तरह के क्वेश्चन पूछे जाए तो अपने तीसरे नंबर पर जिहड़ा कंपोनेंट आता है जरूरी ध्यान देने वाली गल है फुटकर मतलब विविधता जिन्हों आप विविधता भी भिन्नता भी कह दें भिन्नता होंगी है तो जो आप इस कंपोनेंट
ए कंपोनेंट का ध्यान रखना ते इस कंपोनेंट विच जेड़ा की केड़ी गल्लां जेड़ियां आ सकदियां ने। ते सब तो पहला गल है कि प्रश्नां दी दोहराई तां नहीं हो रही कि एक ही प्रश्न है जेड़ा वो बार बार तां नहीं पूछा जा रहा, जां सिर्फ चार पांच ही क्वेश्चन ने जेड़े ओही तां नहीं रिपीट हो रहे क्लास च, कि हर एक बच्चे तो जेड़ा क्वेश्चन चार बच्चों तो पूछ लिया, फिर दूसरा चार तो पूछ लिया, फिर जेड़ा फर्स्ट वाला क्वेश्चन से फिर दोबारा रिपीट करता, तो इस करके जेड़ी रेपिटेशन है क्वेश्चन की वो नहीं होनी चाहिए। तो एक ही बच्चे तो ज्यादा क्वेश्चन नहीं पूछने चाहिए, एक ही बच्चे तो जेड़े बार बार वो क्वेश्चन नहीं पूछने चाहिए, पूछे गए जेड़े प्रश्नों की गिनती है वो लोड़ के हिसाब न होनी चाहिए है। तो जिन बच्चों के हिसाब न सू जो क्वेश्चन ने बनाने चाहिए ने, क्वेश्चन की गिनती बच्चों की गिनती के हिसाब न बनानी चाहिए है। तो असी ये नोट करना चाहिए सानू कि जेड़े बच्चे आंसर दे रहे हैं उन्होंने बहुते जेड़े क्वेश्चन उन्होंने सेम आंसर तो नहीं दिता, कि बहुते बच्चे जेड़े उही उही गल है जेड़ी इको जो उत्तर है वो तो नहीं दे रहे। तो ये साड़ी जेड़ी क्वेश्चनिंग स्किल है, तो साड़ी क्वेश्चनिंग स्किल नूं ये कुछ एक गल्लां ने जेड़ियां वो ध्यान विच रखण योग ने। हुण आपां गल करदे हां लैसन प्लान की, कि जेड़ी क्वेश्चनिंग दी स्किल है असी ਉਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮਾਈਕਰੋ ਲੈਸਨ ਆ ਉਹ ਕਿਵੇਂ ਪਲਾਨ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਮਾਈਕਰੋ ਲੈਸਨ ਵਿੱਚ ਕੀ ਜਿਹੜਾ ਧਿਆਨ ਰੱਖਣਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਾਂ ਲਿਖਾਂਗੇ ਇੱਥੇ ਵਿਦਿਆਰਥੀ ਅਧਿਆਪਕ ਦਾ ਨਾਮ, ਵਿਦਿਆਰਥੀ ਅਧਿਆਪਕ ਦਾ ਨਾਮ ਜਿਹੜਾ ਆਪਾਂ ਉੱਪਰ ਪੇਜ ਉੱਪਰ ਲਿਖਣਾ ਹੈਗਾ, ਵਿਦਿਆਰਥੀ ਅਧਿਆਪਕ ਦਾ ਨਾਮ, ਫਿਰ ਹੈਗਾ ਆਪਣਾ ਵਿਸ਼ਾ, ਵਿਸ਼ਾ ਜਿਵੇਂ ਵਿਸ਼ਾ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਆਪਾਂ ਪੰਜਾਬੀ ਪੜ੍ਹਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਇੱਥੇ, ਠੀਕ ਹੈ, ਪੰਜਾਬੀ ਜਿਵੇਂ ਵਿਸ਼ੇ ਦਾ ਇੱਥੇ ਕਿਸੇ ਦਾ ਵੀ ਨਾਮ ਲਿਖੋ, ਜਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਲਿਖਤਾ ਰਾਮ, ਠੀਕ ਹੈ, ਜੋ ਅਧਿਆਪਕ ਹੈ ਜੋ ਵਿਦਿਆਰਥੀ ਅਧਿਆਪਕ ਆਪਣਾ ਨਾਮ ਲਿਖੇਗਾ। ਇੱਥੇ ਆਪਾਂ ਜਿਵੇਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਕਿ ਰਾਮ ਹੈ ਜੋ ਵਿਦਿਆਰਥੀ ਅਧਿਆਪਕ ਉਹ ਪੜ੍ਹਾ ਰਿਹਾ, ਅੱਗੇ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਪ੍ਰਸੰਨ, ਪ੍ਰਸੰਨ ਮਤਲਬ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸ ਵਿਸ਼ੇ ਵਸਤੂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਅੱਜ ਟੌਪਿਕ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਕਲਾਸ ਵਿੱਚ ਕਰਵਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਜਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਨਾਨਕ ਦੁਖੀਆ ਸਭ ਸੰਸਾਰ, ਇੱਕ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਤੁੱਕ ਹੈ, ਆਪਾਂ ਇਸ ਤੁੱਕ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਅਰਥ ਹੈ ਉਹ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਨਾਨਕ ਦੁਖੀਆ ਸਭ ਸੰਸਾਰ। ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੀ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਦੀ ਇਹ ਤੁੱਕ ਹੈ ਉਹਦੀ ਇੱਥੇ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰਦਾਂਗੇ, ਉਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਐਕਸਪਲੇਨ ਕਰਾਂਗੇ ਉਹਦੇ ਰਿਗਾਰਡਿੰਗ ਜਿਹੜੇ ਕੁਐਸਚਨ ਹੈ, ਤਾਂ ਕੁਐਸਚਨ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਸਕਿੱਲ ਹੈ ਇਹ ਕੰਪਲੀਟ ਕਰਾਂਗੇ। ਅੱਗੇ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਸ਼੍ਰੇਣੀ ਦੀ, ਕਿ ਕਿਹੜੀ ਸ਼੍ਰੇਣੀ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਇੱਥੇ ਆਪਣੀ, ਕਿਹੜੀ ਸ਼੍ਰੇਣੀ ਵਿੱਚ ਵਿਸ਼ਾ ਵਸਤੂ, ਜਿਵੇਂ ਨੋਰਮਲੀ ਸੱਤਵੀਂ ਜਾਂ ਅੱਠਵੀਂ ਕਲਾਸ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਇਹ ਨੇ ਆਪਣਾ ਇਹ ਟੌਪਿਕ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਇਹਨੂੰ ਕਲਾਸ ਲਿਖਦੇ ਹਾਂ ਆਪਾਂ ਅੱਠਵੀਂ ਕਲਾਸ ਦਾ ਹੈਗਾ, ਇੱਥੇ ਆਪਾਂ ਲਿਖਦੇ ਹਾਂ ਸੈਸ਼ਨ, ਕਿ ਕਿਹੜਾ ਸੈਸ਼ਨ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ, ਜਿਹੜਾ ਸੈਸ਼ਨ ਇਹ ਕਿਹੜਾ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ, ਇੱਥੇ ਸੈਸ਼ਨ ਕੀ ਹੈ ਇਹ ਅਧਿਆਪਕ ਦਾ, ਅਧਿਆਪਨ ਦਾ ਚੱਲ ਰਿਹਾ, ਇਹ ਮਾਈਕਰੋ ਟੀਚਿੰਗ ਦਾ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ, ਅਧਿਆਪਕ ਅਧਿਆਪਨ ਦਾ ਹੈਗਾ, ਅਤੇ ਫਿਰ ਕੀ ਹੈ ਹੁਨਰ ਅਧਿਆਪਨ ਦਾ, ਮਤਲਬ ਮਾਈਕਰੋ ਟੀਚਿੰਗ ਅਤੇ ਰੀਟੀਚਿੰਗ ਦਾ ਹੈ, ਅਧਿਆਪਨ ਅਤੇ ਪੁਨਰ ਅਧਿਆਪਨ ਇੱਥੇ ਆ ਜੂਗਾ। ਅਤੇ ਅੱਗੇ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਤਾਰੀਖ ਦੀ, ਅੱਗੇ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਮਿਤੀ, ਕਿ ਕਿਹੜੀ ਤਾਰੀਖ ਹੈ, ਆਪਾਂ ਇੱਥੇ ਤਾਰੀਖ ਲਿਖਾਂਗੇ। ਤਾਂ ਇਹ ਆਪਣਾ ਜਿਹੜਾ ਸਟਾਰਟਿੰਗ ਦਾ ਹੈਗਾ, ਕਿ ਜੋ ਟੀਚਰ ਹੈ ਵਿਦਿਆਰਥੀ ਟੀਚਰ ਆਪਣੀ ਇੰਟਰੋਡਕਸ਼ਨ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਉਹ ਕਿਸ ਟੋਪਿਕ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹਾ ਰਿਹਾ, ਕਿਹੜਾ ਵਿਸ਼ਾ ਪੜ੍ਹਾ ਰਿਹਾ, ਕਿਹੜੀ ਸ਼੍ਰੇਣੀ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹਾ ਰਿਹਾ, ਕਿਹੜਾ ਉਹਦਾ ਸੈਸ਼ਨ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ। ਮਤਲਬ ਸੈਸ਼ਨ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਹੋਊਗਾ, ਇੱਕ ਤਾਂ ਮਾਈਕਰੋ ਟੀਚਿੰਗ ਹੋਊਗਾ, ਇੱਕ ਫਿਰ ਰੀਟੀਚ ਹੋਊਗਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਤਾਂ ਹੁਣ ਅੱਗੇ ਆਪਾਂ ਇਹਦਾ ਲੈਸਨ ਪਲਾਨ ਕਿਵੇਂ ਬਣਾਉਣਾ, ਆਪਾਂ ਇਹਦੇ ਲੈਸਨ ਪਲਾਨ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਆਪਾਂ ਇੱਥੋਂ ਸਟਾਰਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਆਪਾਂ ਇੱਥੇ ਲਿਖਦੇ ਹਾਂ ਵਿਸ਼ਾ ਵਸਤੂ, ਹੋ ਗਿਆ ਵਿਸ਼ਾ ਵਸਤੂ, ਫਿਰ ਆ ਜੂਗਾ ਵਿਦਿਆਰਥੀ ਅਧਿਆਪਕ ਕਿਰਿਆਵਾਂ, ਵਿਦਿਆਰਥੀ ਅਧਿਆਪਕ ਕਿਰਿਆਵਾਂ, ਠੀਕ ਹੈ। ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕੀ ਆਊਗਾ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਊਗਾ ਵਿਦਿਆਰਥੀ ਕਿਰਿਆਵਾਂ, ਕਿ ਵਿਦਿਆਰਥੀਆਂ ਨੇ ਕੀ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤਾ ਸਾਨੂੰ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਕੁਐਸਚਨ ਜਦੋਂ ਉੱਥੇ ਕੁਐਸਚਨਿੰਗ ਹੋ ਰਹੀ ਹੁੰਦੀ ਆ। ਵਿਦਿਆਰਥੀ ਕਿਰਿਆਵਾਂ
करांगे आपां लिखांगे ब्लैक बोर्ड सार या फिर ब्लैक बोर्ड कार्ज। ये हो गया अपना लैसन प्लान। जब आप बनाना शुरू करना गा तो आप लैसन प्लान विच की कुछ लिखना गा। तो हम आप स्टार्ट करते हैं विषय वस्तु आप की रखा गा, आप किस विषय वस्तु लैके जरा अपना लैसन प्लान है वो बना रहे हैं। ठीक है, सब तो पहला विषय वस्तु से आने आपा विषय वस्तु की अपना आपा इस प्रसंग से गल कर रहे हैं, जो प्रसंग अपना या विषय वस्तु है कि नानक दुखिया सत संसार ये कीदी लिखी हुई है कि ये तो गुरु नानक देव जी की लिखी हुई है। आप इतो स्टार्ट कर रहे हैं। ये तुक गुरु नानक देव जी दी लिखी हुई है। ये जेड़ा अपने कोल इह विषय वस्तु है। ठीक है, हुण जो विद्यार्थी अध्यापक है उन्हें विद्यार्थियों तो जेड़ा क्वेश्चन करना आपां की कर रहे हैं क्वेश्चनिंग दी स्किल कर रहे हैं। तां क्वेश्चनिंग स्किल विच आ विषय वस्तु है। टीचर्स ने जेड़ा छात्र अध्यापक जेड़ा विद्यार्थी अध्यापक उन्हें की इस चीज नु इंट्रोडक्शन करवाया जो ने नानक दुखिया सब संसार है कि जो ये तुक है गुरु नानक देव जी द्वारा लिखी गई है। ये अपना विषय वस्तु आपां नु उन्होंने समझाता कि जेड़ी कविता की है तुक है किने लिखी है क्यों लिखी है। ते अगे किया जो विद्यार्थी अध्यापक क्वेश्चन की करेंगे उन्होंने जेड़ा क्वेश्चन करना है ये तुक किस महापुरख दी लिखी हुई है कि जेड़ी तुक है किस महापुरख दी लिखी हुई है। देखो हुण जेड़ा क्वेश्चन उन्होंने पूछा वो की आ विषय वस्तु दे नाल पूर्ण तौर ते रिलेट है प्रॉपर जेड़ा विषय वस्तु दे नाल रबता मिलता है क्वेश्चन है। तो विद्यार्थियों ने अगे की कहना गा उन्होंने क्योंकि पहला जो विषय वस्तु इंट्रोड्यूस करवा चुके हैं तो फिर विद्यार्थियों की जो क्रियावां अगे आ जाता काम विद्यार्थी का विद्यार्थी फिर उत्तर देते हैं गुरु नानक देव जी गुरु नानक देव जी। तो यह विद्यार्थियों का आंसर हो गया। इस तरीके जेड़ा अगे जेड़ा विषय वस्तु है इसनों होर एक्सप्लेन किया तो ये अगे लिखा होगा कि इस तुक विच गुरु जी जीवन की एक जड़ी कौड़ी सच्चाई है वह दसी गई है गुरु जी इस तुक विच जो नानक दुखिया सब संसार जेड़ी केड़ी तुक की गल हो रही है कि आ तुक की गल हो रही है। इहदा विषय वस्तु यह है इहनू आपां अगे इत्थे इहदी व्याख्या करके इहनू लिखिया गया कि इह तुक गुरुदेव गुरु नानक देव जी की लिखी हुई है। अगे इस तुक एक्सप्लेन किया कि इस तुक विच जिहड़े गुरु नानक देव जी ने उन्होंने दुनिया की जिहड़ी एक सच्चाई है जिंदगी की अपनी जिहड़ी एक कौड़ी सच्चाई है उन्होंने पेश किया है कि संसार विच जिहड़ा कोई भी जीव है वह सुखी नहीं है। हर एक जीव किसी ना किसी कारण तो जो दुखी है सारा जिहड़ा संसार है वह दुखां दे नाल भरिया होया है। अगर आप किसी की गल सुनीए किसी का दुख सुनन बह जाइए तो सानू लगता कि संसार विच कोई सिंगल पर्सन भी है जिहड़ा वह सुखी नहीं है। अगे हुण अध्यापक दीआं क्रियावां आ गईआं जिहड़ा विद्यार्थी अध्यापक है जिहड़ा पीपल टीचर उह की पुछ सकदे ने उह पुछ सकदे ने जिवें हुण आपां एक्सप्लेन करती कि जिहड़ा इह तुक है तां इहदा इस तुक दा की अर्थ है इस तुक का की अर्थ है। हुण गल आ गई अगे एक क्वेश्चन किया हुण अगे की आ बच्चे का जिहड़ा आंसर ने वह देणगे। उन्होंने लिखा है कि जिहड़ा सारा संसार वह दुखी है सारा संसार दुखी है कि इस तुक का यह आंसर है। हुण ब्लैकबोर्ड सार ब्लैकबोर्ड काम की लिख सकते हैं कि इस संसार के जिहड़े सारे जीव ने वह दुखी हैं। टीचर ने फिर उन्होंने जिहड़ा आंसर है वह अपने हिसाब नाल बना के दिता कि इस संसार के सारे
जीव दुखी हन। इस तरह नाल सी की है जिहड़ी इह तुक्का इहदे विच बहुत सारे जिहड़े क्वेश्चन ने उह बन सकते ने। जिवें अक्सर आपां गल करीए कि जिहड़े अमीर लोग आ उह क्यों दुखी ने, तो उहदा आंसर हो जाऊगा कि अमीर लोगों नूं जिहड़ी अपनी चिंता है, अपने पैसे की चिंता है, जो उह टैक्स भरदे ने उहनां दी चिंता, अगर बिजनेस च घाटा हो जाए उहनां दी चिंता, इसलिए बहुत ज़्यादा चिंतित रहिंदे ने अमीर लोग। अगर इत्थे आपां फिर क्वेश्चनिंग हो जाए इस नाल कि जिहड़े गरीब लोग ने उह क्यों दुखी ने, ते गरीब लोगों दा जिहड़ा दुख दा कारण उहनां दी गरीबी हो गई है ना, उन्होंने जी बेरोजगारी हमेशा, क्योंकि जिथे जिनी ज्यादा गरीबी है तो हमेशा उत्थे उन्नियां लड़ाइयां ज्यादा वधदियां रहिंदियां ने, क्योंकि जदों बेरोजगार हुंदा तां उहदे जिहड़े खाण पीण दा उहदे इंतजाम है सिर्फ उहनूं उही करना औखा हो जांदा गा, ते उत्थे जिहड़ियां लड़ाइयां ने उह वधदियां रहिंदियां ने। ते इस करके इसलिए आपां जिहड़ा सारा अगे लैसन प्लैन आ इहदा इक लैसन बना लैंदे आ प्रॉपर, बहुत सारे जिहड़े इहदे रिगार्डिंग उह क्वेश्चन ने जिहड़े बन सकदे ने। हुण आपां गल करदे आ कि लैसन प्लान तां असीं बना लिया, इस तों बाद की है इसदी आपां रेटिंग भी करनी है, इसका जिहड़ा इवैल्यूएशन भी करना गा, ठीक है। तो उहदा इवैल्यूएशन किवें हो सकदा आपां गल करदे आ इवैल्यूएशन दी। हुण अगे जिहड़ा दा मुल्यांकन करना गा, मुल्यांकन जिस तरीके दे आपां क्वेश्चन पुछे आ, सारे जिहड़ा आपां कंपोनेंट कीते सीगे इस कंपोनेंट नूं ध्यान रखदे होए जिहड़ा इहदा इवैल्यूएशन आ उह कीता जा सकदा अपनी स्किल दा। तां आपां इवैल्यूएशन की आ उहदे विच रेटिंग करनी हुंदी आ। रेटिंग उह की करदी हुंदी आ कि कीहड़ी चीज़ जिहड़ी उह तुसीं बहुत वधिया कीती है और कित्थे की सानू इंप्रूवमेंट करन दी जिहड़ी जरूरत है उहदी रेटिंग जिहड़ी आपां गल कह दईए, रेटिंग आपां 7 पॉइंट नाल कर सकदे हां। रेटिंग जिवें 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 टोटल जिहड़े 7 आपां पॉइंट लै लैंदे हां। जिहड़ा 0 कीता मतलब कि इत्थे की आ बहुत घट है, ठीक है, ना दे बराबर है, ठीक है। और जिहड़ा 6 आ उत्थे की आपां स्किल दा कह रहे हैं कि बहुत वधिया गई। और जे अगर 3 विचला आपां 3 सर्कल कर दें तां मतलब उह चीज़ एवरेज है। तां इहदे विच आपां सब तों पहलां की करांगे, आपां इत्थे इक इहदा उह बनावांगे पूरा खाका तैयार करांगे, पूरा जिहड़ा डायग्राम बनावांगे कि आपां गल करदे आ कौशल दा तत्त, किहड़ा कंपोनेंट आपां सही वरत्या गा, किहड़ा की घट वरत्या और किहड़ा की एवरेज वरत्या गा। ते उस तो बाद की अगे आपां करांगे रेटिंग। ता रेटिंग विच जिवें आपां पहले कहा सीगा कि जिहड़ा अगर आपां ने 0 नूं 7 करता तो उहदा मतलब की हैगा कि उह चीज़ जिहड़ा कौशल उह बिल्कुल भी नहीं वरत्या गया। और जेकर 3 ते आया 1, 2 मतलब उह बहुत घट है, 3 ते आ के एवरेज, फिर 4 ते भी वधिया, 5 ते वधिया, 6 ते की आ गया बहुत वधिया आ गया। जिवें पर्शियन व्याकरण तौर ते शुद्ध ते स्पष्ट, पर्शियन केड़े ने जिहड़े शुद्ध ते स्पष्ट ने। हुण इहदी आपां रेटिंग कर लई आ 2, 3, 4, 5, 6। अगर देखो हुण आपां अगर इत्थे नूं आपां 4 इत्थे आपां 5 सर्कल करता ते इत्थे की आ गया कि बहुत वधिया, कि जिहड़ा तत्त सीगा तुसीं बहुत वधिया प्रयोग कीता, उहदी भाषा सी जिहड़ी उह स्पष्ट सीगी और नाल दी नाल सीगी जिहड़ी शुद्ध भी सीगी। दूसरे नंबर ते आपां करांगे विशे नाल संबंधित कि जिहड़े प्रश्न तुसीं पुछे ने कि उह विशे नाल संबंधित हन, ते विशे नाल संबंधित लई भी आपां सेम ही जिहड़ा क्राइटेरिया उह करांगे। अगर अपने क्वेश्चन लगता गा कि वह सारे के सारे विषय नाल संबंधित सीगे तो आप इहनूं की आप इहदा 6 सर्कल कर देंगे कि बहुत वधिया, मतलब पूर्ण तौर पर 100% वह चीज़ सही सी। अगे आप गल करते हैं स्पष्ट, प्रश्न स्पष्ट सन मतलब उन्हां दी समझ आ रही सी, डायरैक्टली पूछे गए ने, उहदे विच आपां गल करांगे उस सेम रेटिंग दी। हुण देखो आपां जिहड़े इहदे आपां क्वेश्चन पुछ रहे आ ना, टीचर जिहड़े पेपर टीचर उहने क्वेश्चनिंग कीती आ तां उहनूं ऑब्जर्व कीता, ऑब्जर्व उहदे टीचर द्वारा ते उहदे जिहड़े होर क्लासमेट्स ने उहनां द्वारा जिहड़ा उहनां नूं ऑब्जर्व भी कीता गया,
हुण ओही पर्सन की है ओदी रेटिंग करदे ने। अगर इत्थे आपां 3 नूं सर्कल करदा मतलब एवरेज सी कि प्रश्न ना तां ज्यादा स्पष्ट सी ना ही इहो जिहे सीगे कि उहनां दी समझ ही ना आ सके। तां इह सारीआं चीज़ां ने जिहड़ीआं इह अगे आपां गल करदे आ की प्रश्न संखेप सी। संखेप मतलब छोटे छोटे सी कि उहनां दी समझ आ रही सी प्रश्न छोटे करके पूछे गए सी। ठीक है आपां इत्थे हुण इहदा जिसने भी ऑब्जर्व किया उसके अकॉर्डिंग की सीगा तो उसके अकॉर्डिंग अगर आप चार ला लिए तो एवरेज तो वधिया सी कि मतलब ठीक सीगे। अगे अध्यापक की आवाज बारे गल कर दें आप अध्यापक की आवाज जिहड़ी अध्यापक की आवाज थी वो तेज आ रही सी स्पष्ट आ रही सी मतलब अध्यापक की जिहड़ी आवाज आ वो अगर बिल्कुल सही सी नंबर करता कि बहुत सही सी गिनती पूछे गए फिर अगे जो लास्ट पॉइंट है सारी श्रेणी प्रश्न पूछे गए तो इसलिए आप पॉइंट लिख रहे हैं। चलो पांच बोल के दस दिते ये सारे जो कंपोनेंट ने जो आपते सारे के सारे जो कंपोनेंट ने इधर प्रॉपर रूप से जेडे सानू सही लग रहे ये या नहीं लग रहे। अगर आप किसी जीरो सर्कल करता तो मतलब कि वह जो कंपोनेंट है वह स्किल जो आप कर रहे थे स्किल करने के टाइम वो कंपोनेंट यूज ही नहीं किया गया। अगर आप एक करते इतने कि आप सर्कल करता एक सर्कल करता मतलब उत्थे कि वह जो कंपोनेंट बहुत ही जरा घट यूज किया गया। अगर जिम्मे आप गल की अध्यापक की आवाज सब सुन रही थी अगर आप इतने दो कर देंगे है ना कि इतने दो सर्कल करता वह मतलब की हैगा कि बस बहुत थोड़े बच्चों भी वो जी आवाज से वह प्रॉपर सुन रही थी बहुत थोड़े बच्चों ही जोड़ा वो अध्यापक द्वारा बोलिया गया जो वो समझ आ रहा है। तो इस तरीके जी रेटिंग कर सकते हैं ऑब्जर्व करने तो बाद जी रेटिंग है वो होंगी है। तो सो जो कि अपना टॉपिक टीचिंग ऑफ स्किल के अंदर जी आप स्किल की स्किल ऑफ क्वेश्चनिंग ते अपनी जी क्वेश्चनिंग की स्किल सी वह अपनी प्रॉपर हो गई है कि जो कंपोनेंट्स ने क्वेश्चनिंग होने चाहिए ने तो लैसन प्लैन आप लैसन प्लान किमें करवाना तो उस तो बाद लैसन प्लान करके जो टीचिंग हो गई तो उस तो बाद मूलांकन विधि कि किमें असं उसनों रेटिंग कर सकते हैं। तो अज का जो अपना लैक्चर है स्किल ऑफ क्वेश्चनिंग इतने ही खत्म होंगे। नैक्सट लैक्चर में आप जी एक नैक्सट जी स्किल करा सो अज ले इन्ना ही धन्यवाद।